मिट्टी बोले हरा के भयंकर मिट्टी निकल ही और ये दिन में ना हो जाता पता नहीं जौहर क्लियरिटी जैसे मतलब ये दिन में 2 दिन में नहीं गया है हाईवा के लेके छटना पीने मारे देला और मोर के लिए क्या है हैं मोर तो 3 लाख कैमरा के खा गया ने बाहर से खा सकता अगर रिकॉर्डिंग के बाद के फुटेज रहते ये साथ है वीडियो जो इसने चलेगा तो हलाल है पता नहीं बुझेगा इसको लगी पर सिंबल आज नया से डालूं भाई भी ले लेकर बहुत दिन हो गया यार मोबाइल वाला है ये देखते हाँ मुकेश भी आऊँगा जब भाई या बोल मौसम भी आज एकदम बर्फ है 1 बजे तो चला था अभी 12 करेक्ट उकार बार नहीं ये अभी कहाँ के हाथ रखना ही है टीवर अभी बस इहे टगला ये रोड तकला ओकर बाद ओटी वर है कि लॉकडाउन खत्म हो जाए तो मान लो चाहे मैं ये भी छाई मुरुम